जय सत्तोम सिद्धाय नमः। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा परिचित नुस्खा बताऊंगा जिन लोगों को बार बार खांसी होती है या फिर बहुत पुरानी खांसी है, छाती में कफ जमा रहता है, बलगम बहुत ही मुश्किल से व दर्द से बाहर निकलता है, खांसी त्रिदोषों के बिगड़ने से हुई है, खांसी वात दोष के कारण है, पित्त दोष के कारण है या फिर कफ दोष के कारण है। ये सभी समस्या इस नुस्खे को करने से जड़ से ठीक होगी। दोस्तों, इस वीडियो को पूरी देखना, बीच में स्किप मत करना, वरना दवा के बारे में पूरी जानकारी आपको नहीं मिल पाएगी। बहुत ही साधारण सा ये नुस्खा है। ये दवा बनाने के लिए आपको 50 ग्राम पीपल, 50 ग्राम पीपलामूल, 50 ग्राम सौंठ, 100 ग्राम बहेड़ा ले लेना है। इन सभी औषधियों को अच्छे से कूट पीस कर बारीक चूर्ण बना लेना है और इस चूर्ण को शहद में मिलाकर 2-2 ग्राम की गोलियां बना लेनी है। सुबह शाम इन गोलियों का आपको सेवन करना है। इसके साथ ही कफ कुठार रस की 1 से 2 गोली खाना खाने के आधा घंटे बाद शहद या पान के रस के साथ सुबह शाम सेवन करनी है। इसमें परहेज आपको चिकनाई, तली हुई चीज़ें, केला, चावल व ठंडी चीज़ों से रखना है। दोस्तों, इस जानकारी को ज़रूरतमंद व्यक्ति तक ज़रूर पहुंचाएं व ऐसी ही जानकारी रोज़ाना पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, मैं आपसे अपनी अगली वीडियो में मिलूँगा एक ऐसा ही उपाय लेकर के। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।